सर, हाल ही में एक बहुत ही भयंकर बर्फीला तूफान आया है जी। और कहा जा रहा है कि पिछले 50 सालों का सबसे भयंकर तूफान है। और इस बर्फीले जो तूफान होते हैं उसको ब्लिज़र्ड बोला जाता है और ये घटना न्यू इंग्लैंड की है। अब ये इंग्लैंड तो सुना है, अब ये न्यू इंग्लैंड कहाँ है, ये समझ में नहीं आ रहा। ये कौन सा न्यू ये इंग्लैंड? ये अमेरिका में स्थित है सर। ओहो। तो मैं चाहता हूँ सर आप इसे देखें, समझें और इस पर अपनी प्रतिक्रिया दें। अब सब घटना जो घटती है, चाहे वो तूफान हो, बर्फ का हो या पानी का हो या आग का हो, नुकसान तो नुकसान ही है। अब नुकसान हुआ है सब सुन के दुख तो हुआ है, लेकिन वो जो कुदरत है उसके आगे ना तो किसी की चली है और ना कभी किसी की चलेगी। अब जो हुआ है वो देखते हैं। चाचा, आपने बोल तो आसानी से दिया कि तूफान आता, अपनी हवा का तूफान आता, बारिश का तूफान आता, मगर ये अपनी यहाँ बर्फ तो गिरती नहीं है, तो ये बर्फ जो है वो देखने में अजीब होगी। जब सुनने में ही तूफान बर्फ का लग रहा है तो देखने में कैसी होगी। मगर मेरे को एक खुद का ये भी लग रही है, थोड़ा डर भी लग रही है, मगर देखने में दिलचस्प होगी। वो देखने में तो मजा आएगा। बस ये बस It's definitely going to be one to remember. Oh. It's only going to get worse from here. The whole coastline of Scituate has no power. The historic Scituate Lighthouse, built in 1811, it has absolutely seen a storm like this before, but this is a storm for the ages, one that locals will be talking about for years to come, no doubt. बाकी मेरे भाषा है बहुत, यार कहना पड़ेगी कि जो बर्फ का तूफान है इसका तो मजा अलग है। अब दिक्कत क्या है, ये चीज अपने है नहीं, अपने को इसका कोई नॉलेज है नहीं। अब जो जगह है उनको जो तो पता क्या हो रहा होगा। और क्वालिटी तो कुछ बाप रे, देखना भैया और टार भी नहीं हो रहा है, देखो तो। Reminds me that I should not live here. For those of you who've watched the channel before, you know what to expect. Stories in the storm. We don't just sit back and watch. We get out and get involved. बोलो, अरे और गाड़ी भी नहीं लग रही, इतनी बर्फ हैगी, देखो तो। देखो भैया, ये जो जब बर्फ होती है ना बहुत दिक्कत देती है। अब ये तू खुद देख, गाड़ी का पहिया गाड़ी के पीछे आगे बढ़ने को तैयार नहीं है, तो नहीं है, सही दिक्कत है यार। बर्फ जो है ना वो चिकना रहता है ना, तो पहिए फिसलते, और खुदा ना खास्ता अगर आदमी गिर जाए तो वो तो वही Not too many people actually came out in this storm, but the few that did, well, they had stories. Do people take this seriously when they see these forecasts? Do they believe it until they see it, or they're like, yeah, we've seen this before, we think it's coming like this? People that live here and grew up here take it seriously. There's a whole lot of people that moved into town in the last couple of years because it's a great little seaside community and we had an awesome real estate bubble. Yeah, they are fretting. Their cars, some of them almost went underwater. Like, if you don't know what you're doing, this ain't the place. It is 12:30. Yeah, so high tide's supposed to be like 3:30? Yeah, I think it's 3:33 or 3:30. No, 3:43. So the fact that we're already seeing waves crashing this far, like, that's crazy. ये लो, उसने पूरा बता दिया कि ये कैसा इलाका है या कैसे लोग रहते हैं, क्या है का नहीं है, मगर उसके बाद भी सभी परेशान हो रहा है। हालात ही ऐसे बने तो परेशान तो नहीं है। This morning's tide was astronomically high. It was astronomically high. This was going to be a little over a foot lower. But one of the big things I find for the waves here is the duration of wind on shore and the fetch, how far that wind and waves have traveled. The longer it does, usually creates a longer period swell, longer distance between the waves, which makes more energy coming in. So it hits the seawall. They're huge. वो बंदे की ये बात तो बहुत अच्छी लग रही है कि साथ पे साथ में वो हम टेक्निकल में बात में बदल चल रहे कि क्या है क्या नहीं। ये बात बहुत अच्छी लग रही है उसकी। I went to the third story on my house. That wave, massive wave crashing in, blowing in the low-lying areas here along the ocean front in Scituate, Massachusetts. This is Oceanside Drive. ऐसे हालात में निचले हिस्से जरा में चपेट में आ जाते हैं। बिल्कुल यार, and it is a raging river as more and more waves keep crashing over. There's a standing wave here
This storm is, of course, bringing hurricane force winds, feet of snow, but also storm surge. To 4 feet of storm surge, and that's coming in along with a rising tide, and that's why these waves continue to get larger and continue to flood the slow-lying area. Now, of course, homes that sit along this coast are getting battered, beaten by these constant, massive waves that keep crashing in. अब ये तो आपकी आंखों देख कि छपड़ों से पानी है ना समुद्र का लोगों को घरों तक गुजरे। आप सोचते हैं जब घरों में पानी घुस रहा है तो वहाँ क्या हाल वो होंगे यार। बताओ। हाँ कैसे वो लोग क्या कर रहे होंगे यार। वो तो एक तरह से मौत से ही लड़ रहे हैं समझो। In the past, during storms similar to what we're experiencing, homes have been damaged and destroyed. So there is a risk with this coming tide and these large waves that something like that could happen once again. Wow, look at that. It's not even close to high tide yet. I live down on Lighthouse, and I'm staying at her house because I was, trying to be safer. Have you been down that way? Yeah. It's bad? The waves are getting bigger, and the water is getting deeper with every lap. Do you even consider? अब देखो आज पड़ोसी तो क्या जितने रहने वाले जो इलाके में जितने भी हैं पिछले सब परेशान हो रहे हैं। सही पानी तो पानी बर्फीला पानी है। अब इससे अंदाज लगाओ कि वहाँ कितनी वो सर्दी होगी वो कि लोग देखो इतना सब कुछ पहनने के बाद भी बोलने में थरथरा रहे हैं। अपन की तो वेंडी बच जाएगी। अपन तो इतनी जमीन नहीं पाएंगे। Well, I thought about staying, and then my neighbors who have lived here for a long time said that everyone was leaving, that it wasn't safe to go. So I left. बहुत सही करा मैडम, इसी में आपकी भलाई है। How old is your home? Has it been? My house has been there since 1979. Oh. Guess what was there before? Tells you what happened in 78. Yeah. 1978. That's the number. That's the ghost that haunts every nor'easter that dares to show up on this coastline. 33 hours of snow. 27 inches across Massachusetts and Rhode Island. House is gone. It's a part of the DNA here. So when the first flake falls, any flake, any year, somebody brings it up. Not just because it's useful, because it's a reflex, a warning, passed down like folklore. अभी आपने देखा 3-4 फीट बर्फ जमी रोडों के ऊपर। क्या हाल हो रहा होगा बताइए। पूरा जो जीवन है ना वो अस्त व्यस्त हो गया होगा। Don't get cocky. You've seen what this place can do. Does this remind you of 78 in any way, or? Yeah, I would say it does. I mean, the snowfall amounts and it's a true blizzard, like 78 was. Not just a nor'easter, where it's like a lot of wind. It's like the whiteout conditions for sure. 1978 held the record the way a heavyweight holds a belt, like nobody was ever coming for it. Then 2026 dropped 39 inches in Providence and retired the champ. When disasters hit, the damage isn't just what you can see. It's the injuries, the paperwork, the delays, the stress that follows. I've watched people survive the storm and then get overwhelmed with what comes after. बिल्कुल सही बात है यार। ये बात बिल्कुल सही कह रहे हो कि जहाँ एक बार तूफान आ गया जब वो वापस जाता था कितने तबाही बर्बादी नुकसान करके जाता। उससे निपटने के लिए लोगों को हफ्ते से क्या महीनों 6 महीने उनको पैसे होना पड़ जाएगा क्या यानी मार्केट कितने खतरनाक This is where things often break down. Responsibility gets pushed around, and the people who are already hurting are left trying to figure it all out on their own. That's why firms like Morgan & Morgan exist. There's a reason why you don't stand in the middle of a thunderstorm without shelter, just like there's a reason why Morgan & Morgan is America's largest injury law firm. For over 35 years, they've been fighting for the people, standing up to powerful companies on behalf of individuals. They're America's largest injury law firm with more than 1,000 lawyers nationwide and over $30 billion recovered for their clients. That kind of scale matters when the other side has endless resources. If you're injured because of someone else's negligence, you deserve to be paid. You can check out Morgan & Morgan. Their fee is free unless they win. For more information, you can go to forthepeople.com/Jonathan. तुम कह रहा अच्छा और वो धीरे धीरे करके एडवर्टाइज कर दिया वो। So how bad is it? The power trucks that are stationed
Can't get out of their parking lot in the hotel. कैसे निकलेंगे बाहर? लो भैया, अबे यार ये तो मैंने सोचा नहीं मैंने। अब तो ये देख लेगा जब ये तूफान आता है तो जब पानी को बहता नहीं करंट आपको कभी तो खतरा बढ़ जाता है यार। अरे यार इतना सब कुछ होएगा तो वो तो करंट फैलने का खतरा तो रहेगा ही रहेगा, जाहिर बात है। Very few people, fortunately, are out in this blizzard that we've seen. But those very few people we have seen, besides plow drivers, they've been stuck too. बिल्कुल फंसे हुए सब, दिख रहा है ना ये। बाहर भी वो लोग निकले होंगे जिनको बहुत ज्यादा जरूरत और बहुत जरूरतमंद लोग होंगे ना, वो निकले होंगे बहुत ही मजबूरी में, नहीं तो कौन अपनी जान जोखिम में डालेगा। So बर्फ इतना जम जाएगा पहिया गोल गोल घूम गया लेकिन हाँ। has had a problem. He's had a blowout. ये लो। I think I can help push this बेचारे बढ़िया woman out. हाँ। We're gonna find out. Now you get out. Look at this. उसकी मदद करो भैया No, कोई no, no. यार। My boot's broken. It literally broke. बिल्कुल बढ़िया भैया दिख रहा हमको बढ़िया। But I'm gonna try it. I'm trying to get back so I can get my other boots, but अच्छा we'll see if we can get her helped out here. हाँ ये जरूरी है। अरे बाप रे, वो देखो इतना बर्फ है यार। अब कुछ करके गाड़ी तो निकालना पड़ेगी ना। There we go. ये लो निकल गई भैया, बहुत अच्छे हैं। ये काम मैं अभी पूरी तरह से नहीं निकली हूँ। लेकिन वो तो अब दिक्कत तो आ जाएगी। ये You gonna leave her shovel? हाँ Done. You stuck? Instead of hitting the same track we just shoveled out, she's gonna go try and make a new track through the snow अच्छा अच्छा What do we got going on here, lady? and move out their way. हाँ No, I knew what was about to happen. ये देखिए कितने मेहनती What are you doing? हाँ Chill out. What were you doing? लो भैया, I run y'all all over. Then we लो भैया, वो चल दोगे तो गाड़ी चलेगी जब तो कुछ लोगे। बोलो अरे इतनी तेज है वो स्पीड के, देखो आप बर्फ का आलम तो देख लो। यार ये देखने में कितना अच्छा लगता है, बर्फ भरी बर्फ है, इधर हाँ। बर्फ उधर बर्फ, ऊपर भी बर्फ नीचे बर्फ। लेकिन जब ये मुसीबत बनता है तो फिर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जान निकल जाती है जान। हाँ वही बात। I was gonna show y'all. I was like, then why'd you go through the spot that hadn't been plowed? That we just shoveled it out for the other lady. Let's get some fresh plow. और कुछ वो चली ओ अब तो सही चल रही फिर भी। अब तो वैसे जल्दी जाते हैं। सही नहीं चल रही, बिछक रही है देखो। वो जो वो भी हाँ अब करे तो करे क्या भैया, जाना भी अरे जरूरी है। वो रास्ते तो में वही है। मुश्किल का सामना तो करना ही पड़ेगा। हाँ यार ये तो प्लेन रोड हाँ है, यार अगर घाटी माटी हुई तो फिर गाड़ी तो सीधी खाई में ही जाएगी वो तो। सही बात है। ये देखो ओहो, बाप कैसे आड़ी तिरछी गाड़ी चल रही है। करे तो करे चलाने वाले को भी देखो कैसे चला रिया होगा, क्या दिल पे गुजर रही होगी उसके यार। Boston hadn't seen 6 inches of snow in 4 years. Then last month, a top 10 snowfall showed up out of nowhere. You can see that full story here. And now this, back to back, as if this region forgot what winter was. And winter decided to remind it twice. Well, what do they say? The 360 days a year, it's a good place to live. And this is one of the 5 This is one days. of the 5 days. अरे वाह यार। I don't like the power outage. तूफान आएगा तो बिजली भी तो गूगल होगी, सभी कुछ होगा, क्योंकि फैसला समय करना है। तूफान ये ना परेशानी परेशानी है ना तूफान। चाचा आज पता चला कि बर्फ जब गिरती है तो आलम क्या होता है, आदमी के पैर तो धंसते ही धंसते हैं, गाड़ी भी मतलब एक तरह से गाड़ी पूरी ढक जाती है। और अगर एक आध हफ्ते या 4-5 दिन लगातार गिर जाए ना बर्फ तो गाड़ी पूरी प्लेन हो जाएगी, फिर पता भी नहीं चलेगा कि गाड़ी खड़ी भी है कि नहीं खड़ी है। तो आम आदमी जो वहाँ के हैं वो तो मतलब पूरे
निस्त नाबूद हो जाएंगे। तो यही बात। तूफान कोई सी भी चीज का हो ना, हाँ, बुरा ही होता है मेरी नजरों में। तो भगवान ही बचाए ऐसी चीजों से। तो भाई सुन, मेरे को देखते से ही मेरे अंदर के रोंगटे खड़े हो गए। तो होंगे तो कुछ वो तो है। वहां जाके शूट कर रहे हैं, तो उन पे क्या गुजर रही होगी वो इसका भी अंदाजा कोई नहीं लगाओ। भैया, लेकिन मैं तो सबसे पहले धन्यवाद दूंगा इस वीडियो बनाने वाले को। अपनी जान पे खेल मैं वही के कहना एक चाह एक रहा चीज को कितनी अच्छी तरीके से और कितनी बारीकी और साफ तरीके से दिखाया। कि वो टेक्नोलॉजी भी दिखाई दिया है, ये कैसे हुआ कैसे नहीं हुआ ये भी दिखाई दिया है। कौन कौन लोग हाँ। हुआ है, अब यहाँ के कंडीशन क्या है, एक एक चीज को कितनी बारीकी से, और ऐसी जगह फंस के जब तक मालूम है कि यहाँ कुछ नहीं है, सही। अब उसकी हिम्मत को मेरे को दाद देनी पड़ेगी यार। हिम्मत, बहुत ज्यादा हिम्मत है उनमें। फिर क्या ऐसों को सलाम है। हाँ, अब पहले अभी जगह ऐसी उसको मालूम था कि हाँ। ऐसा की जगह, लेकिन उसके बाद भी उसने मुश्किल का सामना करा, वो वहां तक पहुंचा, उसको पूरा शूट हाँ। करके। मगर वो जो बाद में निकला था ना गाड़ी से, हाँ, या निकली थी, हाँ, बहुत ही मुश्किल से, और बहुत मतलब अब ऊपर वाला ही जाने उसको ऐसी क्या जरूरत थी जो वो निकली, हाँ, मगर किस दिल से निकली होगी इसका तो अपन खाली अंदाजा लगा सकते। पक्का तो नहीं कर सकते। अच्छा तूने ऐसी नहीं क्योंकि मुझे तो लोग तो निकलते रहे या तो वही है, लेकिन ऐसे निकलना, उसके बाद किसी को मुसीबत में देखना और उस मुसीबत में मतलब उसकी मदद करना। हाँ, इसकी बड़ी ये तो मतलब इसे कहते हैं इंसानियत का तकाजा। हाँ, क्या एक इंसान ये। दूसरे इंसान की मदद मतलब आज भी अच्छे रहमदिल लोग हैं, अरे मदद कर देते। हाँ। और यहाँ तो कुछ लोग हैं जो देख के भी मदद खाली नहीं करते। तमाशा देखने वाला को लोग हैं। यार देख सुन, अमेरिका के मैंने अभी कई वीडियो देखी, हाँ। उसमें रेगिस्तान देखे, हाँ। समुद्र तट पे देखे, हाँ। और सभी कुछ देखा, हाँ। लेकिन बर्फ भी आज देखने ये इसका नहीं हो जाएगा, बर्फ भी ऐसी होती है। पहली बार ही देखी। पता चली है यार मेरे भाई, मेरे को बस मैं तो सिर्फ एक ही बात कर सकता हूँ कि जो अपन ने देखा है, हाँ। अपन इनके लिए सिर्फ प्रार्थना कर सकते हैं कि ये क्या ये सुरक्षित रहे, और फिर कभी इन पे ऐसी दुविधा फिर ना इन पे ऐसी मुसीबत आए। नहीं यार। बस ये कर सकते, इससे अपन को कुछ कर नहीं सकते। सही बात। वीडियो बहुत अच्छी थी, और इस वीडियो को देख के मुझे खुशी भी हुई और दुख भी हुआ, बहुत अफसोस भी हुआ। और इसी के साथ अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। जब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।